दोस्तों, दादी गर्मी से परेशान और बीमार हो जाती हैं और बाजार से वो सब्जी भी नहीं ला सकती। तभी उसकी गाय दादी को परेशान देखकर पास में खड़े पुराने ट्रक को स्टार्ट करती हैं। दादी ये देख के हैरान रह जाती हैं और दादी को बोलती हैं, चलो बाजार चले। दादी गाय के साथ ट्रक में बैठकर बाजार चली जाती हैं और लोग ये देखकर दंग रह जाते हैं और कंफ्यूज हो जाते हैं। तभी रास्ते में एक ट्रैफिक पुलिस वाला आ जाता है और ट्रक को रोकता और लाइसेंस मांगता है। दादी तुरंत गाय का लाइसेंस दिखा देती हैं और पुलिस वाला जाने देता है और बाजार से सब्जी लेकर आराम से घर लौटते हैं। ये क्या, अभी तक लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया